जी अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डॉक्टर MMS जलाली। तो आज हम बात करेंगे कि जो गॉड फार्मिंग है, ख़ास तौर पर फीमेल गॉड फार्मिंग, इसको करने के लिए कौन कौन से तरीके आसान हैं और हम इससे कैसे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। जो गॉड फार्मिंग है वो जो फीमेल है वो कौन सी हम बकरियां ले और हमको ज़्यादा प्रॉफिट किस किस्म की बकरियों से प्रॉफिट हासिल होगा। ये एक गॉड फार्मिंग जो है ये एक समंदर है। इसको करने के लिए, हर काम को करने के लिए आपके पास तजर्बे का होना लाजमी है। अगर आपके पास तजर्बा नहीं होगा तो आपको कामयाबी हासिल करना बहुत मुश्किल होगा। आपको टाइम लग सकता है, आपकी जो इन्वेस्टमेंट है वो ज़ाया हो सकती है, आपका जो आपने अपना बिजनेस शुरू किया है वो नाकाम हो सकता है। इसलिए कोई भी काम करने के लिए आपके पास पहले एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। उसके बाद ही आप अगर काम करेंगे तो आपको जल्दी और 100% आपको कामयाबी हासिल होगी। ये जो गॉड फार्मिंग है, ये इनकी देखभाल करना, इनकी मैनेजमेंट करना, इनकी खुराक का बंदोबस्त करना, ये तमाम चीज़ें मैनेजमेंट में आती हैं, इनकी देखभाल में आती हैं। अगर आपके पास तजर्बा नहीं होगा तो ये आपको काम जो गॉड फार्मिंग है ये बहुत ज़्यादा मुश्किल लगेगा। इसलिए जब भी आप गॉड फार्मिंग शुरू करें तो आपके पास कम अज़ कम थोड़ा बहुत तजर्बा होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए, इनकी जान पड़ताल होनी चाहिए, इनकी खुराक, नस्ल और इनकी जो मेडिसन है, इनकी जो वैक्सीन है, उसके बारे में मुकम्मल आपके पास मालूमात होनी चाहिए। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि जो गॉड फार्मिंग है, ख़ास तौर पर फीमेल गॉड फार्मिंग, वो कौन सी ज़्यादा बेहतर रहती है। अगर हम हामला लें उसका क्या बेनिफिट होगा, अगर हम बच्चों वाली बकरियां लें उनका क्या बेनिफिट होगा, अगर हम पट्ठे लें तो उसका हमें क्या बेनिफिट होगा। कोई काम करने के लिए, कोई भी कारोबार है या कोई फार्मिंग है, अगर आप एक कारोबार करते हैं, अगर दुकान निकालते हैं या एजेंसी वगैरह लगाते हैं या फ्रूट की रेट लगाते हैं या मंडी में आप कारोबार करते हैं, तो जब आप इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं, जो आप चीज़ ख़रीद कर ले आते हैं उसको आप सेल करते हैं, उसके बाद आप आए रोज़ मंडी में, बाज़ार में जाने, जब वो आप फ़रोख्त कर देते हैं तो नई लेने के लिए आपको मंडी में हफ्ते में 1 माह बाद, 2 माह बाद या डेली बेसिस पर आपको बाज़ार मंडी जाना पड़ता है। लेकिन जो ये गॉड फार्मिंग है, अगर आपने एक दफ़ा बकरियां ले लीं, उनको आप सेल नहीं करेंगे, सेल करने के लिए आप मंडी बाज़ार नहीं जाना पड़ेगा, लेकिन जो आपको प्रॉफिट है उसको ही सेल करेंगे, जो आपकी इन्वेस्टमेंट है वो आपके घर में रहेगी। तो आज हम बताएंगे कि जो गॉड फार्मिंग ख़ास तौर पर फीमेल है, वो आप, अगर आपके पास जगह है, आपके पास इन्वेस्टमेंट ठीक तरह की है, आप मैनेजमेंट ठीक कर सकते हैं, तो आप जो बच्चों वाली बकरियां ले आएँ। 10-12 दिन के बच्चे हैं उनके, या 5 दिन के हैं जो सोने के बिल्कुल करीब हैं, तो वो आप ले आएँ। उनकी देखभाल करना आपके लिए ईजी होगा। ये मुश्किलात हो सकती हैं खुराक की, अगर आपके पास सख्त गर्मी है या सर्दी है, उसकी मैनेजमेंट करने में आपको दुश्वारी हो सकती है, उनकी खुराक का बंदोबस्त करना मसला आ सकता है। तो अगर इसी पहले मैंने आपसे बात की है कि आपके पास एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है, तजर्बा ज़रूरी है। अगर आप बच्चों वाली लेकर आएंगे बकरियां तो उनका प्रॉफिट आपको बेहतर आएगा, उनकी देखभाल करने में मुश्किलात आ सकती हैं, आपको खुराक का बंदोबस्त ज़्यादा करना पड़ेगा, जो बच्चे हैं उनकी रिहाइश का ज़्यादा बंदोबस्त करना पड़ जाएगा। तो ये तमाम मामलात आते हैं। अगर आप प्रेगनेंट बकरियां लेकर आएंगे तो उनकी कीमत में कमी आएगी। वो अगर आप 1 लाख रुपए की बच्चों वाली बकरियां 3 मिलेंगी, तो आपको प्रेगनेंट बकरियां जो हैं वो 4 से 5 मिल जाएंगी इजीली। अगर आपके पास 1 लाख रुपए है तो आपको बाज़ार मंडी से प्रेगनेंट बकरियां जो हैं 3 से 4 आराम से मिल जाएंगी। वो आपके पास 1 माह बाद बच्चे देंगी तो आपकी बकरियों दुगनी हो जाएगी, और 3-4 माह बाद आप अपने बच्चे सेल करके प्रॉफिट हासिल कर सकते हैं। अगर आपके पास ये भी एक्सपीरियंस नहीं है, तजर्बा नहीं है, आपके पास जगह की किल्लत है, खुराक की कमी है, तो आप ये समझते हैं कि मैं अगर प्रेगनेंट बकरियां लेकर आऊँ, हामला बकरियां लेकर आऊँ, तो जो उनके डिलीवरी के मामलात हैं वो मैं नहीं संभाल सकूँगा, मेरे पास इतना तजर्बा नहीं है, बच्चों की देखभाल नहीं कर सकता, उनकी खुराक का बंदोबस्त नहीं कर सकता, उनको दूध पिलाना मेरे लिए मुश्किल होगा। तो मैं आपको कहूँगा कि आप जो है 7-8 माह की पट्ठे ले आएँ, जो आपको बच्चों वाली बकरियां 1 लाख रुपए में 2 मिलेंगी, और प्रेगनेंट बकरियां 3 से 4 मिलेंगी। वो इसी लाख रुपए में आपको जो पट्ठे हैं वो 7 से 8 बकरियां आराम से मिल जाएंगी।
تو وہ آپ اپنی بکریاں لے آئیں اور 5-6 بعد ان کی آپ دیکھ بھال کرنے کے بعد وہ پریگننٹ ہو جائیں گی۔ ان بکریوں میں آپ ایک بریڈر چھوڑیں اچھا سا، جو آپ بریڈر چھوڑیں گے ان کی خوراک آپ دیں گے، ان کی مینجمنٹ کا خیال رکھیں گے، اور ان کی خوراک مینجمنٹ کا خیال رکھنے کے بعد 5-6 ماہ بعد وہ پریگننٹ ہو جائیں گی اور 5-6 ماہ بعد ہی وہ بچے دیں گے۔ جو آپ نے بکریاں 5 سے 10 بکریاں لے کر آئے ہیں وہ 7-8 ماہ کے بعد آپ کی دگنیاں ہو جائیں گی۔ بکریوں کے جو بچے ہیں وہ آپ سیل کر دیں گے تو آپ کی جو پٹھے ہیں وہ آپ کے پاس موجود رہیں گی۔ اسی طرح آپ کا سلسلہ شروع رہے گا، جاری رہے گا۔ تو تمام کاروبار جو ہیں، جو فارمنگ ہے کسی قسم کا، ان تمام کاروبار میں سے، فارمنگ میں سے جو گوٹ فارمنگ ہے وہ بہترین ہے۔ تو میں آپ کو یہ مشورہ دوں گا کہ آپ ہی یہ گوٹ فارمنگ شروع کریں اور آرام سے ایزیلی اپنے گھر میں بیٹھ کر بزنس کاروبار کریں اور پروفٹ حاصل کریں۔ یہ تمام کاروبار سے، فارمنگ سے یہ آسان ہے، ایزیلی ہے، کم وقت میں، کم مدت میں اور کم انویسٹمنٹ میں آپ کو زیادہ سے زیادہ پروفٹ حاصل ہوتا ہے، اور آپ کی انویسٹمنٹ جو آپ نے کی ہوتی ہے وہ آپ کے پاس ایٹ اے ٹائم موجود ہوتی ہے۔ آپ کسی وقت اس کو سیل کر کے اپنے پیسے وصول کر سکتے ہیں۔